नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज 28 में। ये बात करते हैं मध्य प्रदेश की कुछ खास खबरों की। मध्य प्रदेश के छतरपुर सर्दी खांसी जुकाम से परेशान तो हो जाए सावधान। कोरोना के बाद अब देश में नए वायरस ने दस्तक दे दी है, जिसका नाम H3N2 है। इस वायरस ने आम जनता के बीच डर पैदा कर दिया है। इस वायरस से आमतौर पर सर्दी खांसी बुखार आता है, लेकिन कुछ समय बाद सब सही हो जाता है, लेकिन खांसी कई हफ्तों तक नहीं जाती। नौगांव शासकीय स्वास्थ्य केंद्र और कई प्राइवेट क्लिनिक में बच्चों, युवाओं, महिलाओं में सर्दी खांसी और बुखार के मरीजों की संख्या बढ़ रही है। नौगांव बीएमओ डॉक्टर रविंद्र पटेल ने कहा कि नया वायरस को लेकर सावधानी बरतें। खांसते और छींकते समय मास्क का जरूर उपयोग करें। नए वायरस का अटैक अभी हमारे पूरे ब्लॉक में अभी कोई पॉजिटिव मरीज नहीं है, लेकिन इसके बावजूद सावधानी रखना अति आवश्यक है। जो अभी सर्दी खांसी जुकाम के मरीज अस्पताल में एकाएक बढ़ोतरी हो रही है, वह अभी मौसमी वायरल चल रहा है, जिसके कारण सर्दी जुकाम और बुखार वाले मरीज अस्पताल में आ रहे हैं। लेकिन अपनी सावधानी रखना ही एकमात्र उपाय है। नौगांव से पुष्पेंद्र अनुरागी की रिपोर्ट। खांसी, जुकाम और बुखार सबसे ज़्यादा मरीज अस्पताल में आ रहे हैं और H3N2 नामक एक संक्रमण चला है। उस पर क्या आदमियों को कैसे अपनी सुरक्षा रखें और क्या ये संक्रमण यहाँ पर भी है क्या? देखिए, अभी जब भी मौसम बदलता है तो सर्दी जुकाम के मरीज़ बढ़ जाते हैं, और अभी इस टाइम पे कुछ मध्य प्रदेश के अलावा और प्रदेशों में H3N2 के केसेस पाए गए हैं। इससे क्या है कि अपन को जो बीमार हैं, जिनको सर्दी जुकाम, उनसे दूरी बना के रखना है, मास्क लगा के रखना है और प्रिकॉशन रखना है कि अपन ऐसी भीड़ भाड़ वाली जगह पे ना जाए जहाँ से चीज़ हो सकती है। बस इसका सुरक्षा ही एक उपाय ऐसा है तो दूरी बनाएं, अपन मास्क लगाएं और जनरली जिन घर, मोहल्ले, परिवार में बीमार हैं, स्कूलों में बीमार बच्चे, उनसे अपना दूरी बना के रखें। और इस टाइप के केस H3N2 के केस हमारे अभी ज़िले में, हमारे ब्लॉक में अभी इस टाइप से केस नहीं आया है। हालांकि मौसम बदलने से सर्दी जुकाम के मरीज कुछ बढ़े हैं। सर, IAMA ने गाइडलाइन जारी की है जिसमें जो एंटीबायोटिक दवा है वो नहीं देना है। इसमें क्या ऐसा आपके पास कोई गाइडलाइंस आई है कैसे? देखिए, एक्चुअली ये एक ऐसी प्रॉब्लम है कि अपन तत्काल इसको डिसाइड नहीं कर सकते जब तक अपन इसका टेस्ट नहीं करा ले, सैंपल नहीं करा ले कि हाँ ये H3N2 ही है। अगर इसका हम टेस्ट कराते हैं और इसमें रिजल्ट जब पॉजिटिव आएगा तब हमें इस तरफ जाना है, अन्यथा इसमें हमको प्रिकॉशन रखना है। जनरली अभी ऐसे कोई केसेस अपने यहाँ ब्लॉक में या अपने ज़िले में नहीं पाया गया है, और नॉर्मल जो अपने यहाँ सर्दी जुकाम के मरीज़ हैं वो अभी जनरली ठीक हो रहे हैं, नॉर्मल सिम्टम तक आ रहे हैं। सर, क्या जी कोरोना जैसे कोरोना फैलता है कि अजय भी इसमें नॉर्मल जो लक्षण है वही सर्दी जुकाम बुखार फीवर से ही स्टार्टिंग है, और सभी वायरल जितने भी होते हैं इस टाइप से लक्षण स्टार्ट लेते हैं।